की पैदाइश से कबल अरब में कुछ ऐसे वाक़यात रूनुमा हुए जो इस बात की तरफ इशारा थी कि इस सरजमीन पर कुछ गैर मामूली चीज होने वाली है। उन वाक़यात में एक हैरत अंगेज वाक़या अस्हाबे फील और अबाबील का हादसा है, जिसे अल्लाह ने कुरान मजीद के सूरह फील में भी जिक्र किया है और जो अरबों की तारीख का एक अजीब सानिया था। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत से कबल अरब के जुनूब में वाक़े मुल्क यमन पर एक बादशाह की हुकूमत थी जिसका नाम अबरहा इब्न अशरम था। अबरहा नसरानी था और किसी जमाने में हबशा के बादशाह नजाशी का कमांडर रह चुका था। उसने यमन के बादशाह जुनवास को एक जंग में शिकस्त देकर खुद को नजाशी का वफादार साबित किया। इस तरह नजाशी ने अबरहा को यमन के तख्त पर बिठा दिया। जब अबरहा को मालूम हुआ कि अरब के लोग काबा को निहायत ही मुकद्दस तस्वुर करते हैं और हर इलाकों से लोग काबा की ज़ियारत के लिए मक्का का सफर करते हैं, तो उसने यमन के दारुल खिलाफा सना में एक अजीम और निहायत ही खूबसूरत गिरजाघर तामीर करवाया। कहते हैं कि उस जमाने में पूरी सरजमीन पर इससे ज्यादा खूबसूरत और आलीशान गिरजा कहीं नहीं था। उसने पूरे जजीरा अरब में अपने मुबल्लिग को भेजा और लोगों को सना आकर इस गिरजाघर की ज़ियारत करने की दावत दी। दरअसल अबरहा का मकसद ये था कि अरब के लोग मक्का के बजाय यमन आएं और इस तरह सना अरब का मरकज बन जाए। साथ ही काबा की अजमत को खत्म करके उस गिरजे को मुकद्दस बना दिया जाए ताकि ज़ियारत और इबादत के जरिया माल भी कमाया जा सके। जब अरब के लोगों को उसके इस इरादे का इल्म हुआ तो वो तैश में आ गए और बहुत ही गजबनाक हुए। बावजूद इसके कि अरब के बेशतर कबीले मुशरिक थे, मगर वो काबा शरीफ की बहुत ही इज्जत और एहतराम करते थे क्योंकि ये जगह हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के आसार और मकाम से मंसूब था। लिहाजा मुशरिकीन अरब ने अबरहा के इस अमल को अपने दीन के लिए खतरा जाना। खासकर कुरैश मक्का इससे बहुत ज्यादा खौफ हुए। लिहाजा बनु किनाना का एक शख्स गुस्से में यमन गया और एक रात उस गिरजे में दाखिल होकर एक हिस्से में आग लगा दी, जबकि दूसरे हिस्से में निजासत और गंदगी फैला दी। जब अबरहा को इसकी खबर मिली तो उसने अपना सब्र खो दिया और मसीह की कसम उठाते हुए कहा कि वो अपने इस इबादत खाने की तौहीन का बदला काबा पर हमला करके लेगा। लिहाजा उसने हबशा के बादशाह नजासी से मदद तलब की और हाथियों का एक अजीम लश्कर मंगवाया। वो लश्कर समेत यमन से रवाना हुआ ताकि काबा को ढाकर उसका खात्मा कर दे। इधर अरब के तमाम कबीले अबरहा के खिलाफ उठ खड़े हुए और उसे शिकस्त देने के लिए मैदान जंग में कूद पड़े। लेकिन अबरहा के उस अजीम लश्कर के आगे अरब का हर कबीला शिकस्त खाता चला गया। बनु सलीम, बनु गुतफान, बनु असद और बनु सकीफ जैसे बहादुर कबीले ने भी अबरहा के आगे हथियार डाल दिए। जब अबरहा का लश्कर ताइफ के करीब पहुंचा तो उसने एक दस्ता मक्का रवाना किया। जब वो दस्ता मक्का के करीब पहुंचा तो ऊंट देखे, लिहाजा उन्हें गनीमत समझकर अपने कब्जे में ले लिया। ये ऊंट कुरैश मक्का के सरदार जनाब अब्दुल मुतल्लिब के थे, जो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा थे। उन ऊंटों की तादाद 200 या 400 थे। जब ये खबर अब्दुल मुतल्लिब को मिली तो आप मक्का से बाहर आए और जहां अबरहा का लश्कर ठहरा था वहां जाकर अबरहा से मुलाकात की दरखास्त की। जब अबरहा को मालूम हुआ कि कुरैश का सरदार उससे मुलाकात करने के लिए आया है तो उसने आपको अपने खेमे में बुलाया और जब हजरत अब्दुल मुतल्लिब को देखा कि एक बुलंद कामत, रौबदार और निहायत ही हसीन और जमील आदमी है, तो अबरहा आपको देखकर मरऊब हो गया और बेख्तियार तख्त शाही से उतरकर आपकी ताजीम और तकरीम के लिए खड़ा हो गया और अपने बराबर बिठाकर दरियाफ्त किया कि आपकी तशरीफ आवारी का क्या मकसद है। हजरत अब्दुल मुतल्लिब ने जवाब दिया कि हमारे ऊंट और बकरियां वगैरह जो आपके लश्कर के सिपाही हाँक लाए हैं, उन सब मवेशियों को हमारे सुपुर्द कर दीजिए। ये सुनकर अबरहा ने कहा कि ऐ सरदार कुरैश, मैं तो ये समझा था कि आप बहुत ही हौसलामंद और शानदार आदमी हैं, मगर आपने मुझसे अपने ऊंटों का सवाल करके मेरी नजरों में अपना वकार कम कर दिया है। ऊंट और बकरी की हकीकत ही क्या है? मैं तो आपके काबा को तोड़ फोड़ कर बर्बाद करने के लिए आया हूँ। आपने उसके बारे में कोई गुफ्तगू नहीं की। हजरत अब्दुल मुतल्लिब ने कहा कि मुझे तो अपने ऊंटों से मतलब है। काबा मेरा घर नहीं बल्कि वो खुदा का घर है। वो खुद अपने घर को बचा लेगा। मुझे काबा की जरा भी फिक्र नहीं है।
ये सुनकर अब्रहा ने कहा कि ऐ सरदार मक्का, सुन लीजिए, मैं काबा को ढाकर उसकी ईंट से ईंट बजा दूंगा और वे जमीन से उसका नामो निशा मिटा दूंगा। इसके बाद अब्रहा ने तमाम जानवरों को वापस कर देने का हुक्म दिया और अब्दुल मुतल्लिब तमाम ऊंट और बकरियों को लेकर मक्का वापस आ गए। आपने मक्का के लोगों से कहा कि वो पहाड़ों में पनाह गुज़ी हो जाए, लिहाजा मक्का के तमाम कबीले मक्का से बाहर निकल गए। सिर्फ जनाब अब्दुल मुतल्लिब मक्का में अकेले रह गए। आपने काबा का दरवाजा पकड़कर बारगाह इलाही में काबा की हिफाजत के लिए रो रो कर दुआ मांगी। ऐ अल्लाह, बेशक हर शख्स अपने अपने घर की हिफाजत करता है, लिहाजा तू भी अपने घर की हिफाजत फरमा और सलीब वालों और सलीब के पुजारियों के मुकाबले में अपनी इताअत शुआरों की मदद फरमा। अब्रहा जब सुबह को काबा ढाने के लिए अपने लश्कर जर्रार और हाथियों की कतार के साथ आगे बढ़ा और मकाम मगमस में पहुंचा तो खुद उसका हाथी, जिसका नाम महमूद था, एकदम बैठ गया। वो अपने हाथी पर जितना दबाव डालता वो आगे न बढ़ता था, लेकिन जब वो उसका रुख यमन की तरफ करता तो वो फौरन चल पड़ता। अब्रहा इस वाक़े से सख्त मुताज्जिब हुआ। अचानक समुंदर की तरफ से गोल के गोल और झुंड के झुंड परिंदों के आ पहुंचे। अबाबील के इस लश्कर के हर परिंदों के चोंच और पंजों में कंकरियां थी। उन्होंने इस जोर की संगबारी की कि अब्रहा की फौज बदहवास होकर भागने लगी, मगर कंकरियां छोटी छोटी थी। वो कहरे इलाही के पत्थर थे कि परिंदे जब इन कंकरियों को गिराते तो वो संगरेजे हाथी के बदन में छेदते हुए जमीन पर गिरते थे। अब्रहा के लश्कर में भगदड़ मच गई। अबाबिलों की संगबारी अल्लाह के कहर व गजब की ऐसी मार थी कि जब कोई कंकरी किसी हाथी के सर पर पड़ती तो वो इस आदमी के बदन को छेदती हुई हाथी के बदन से पार हो जाती थी। अब्रहा की फौज का एक आदमी भी जिंदा नहीं बचा और सब के सब अब्रहा और इसके हाथियों समेत इस तरह हलाक व बर्बाद हो गए कि उनके जिस्मों की बोटियां टुकड़े टुकड़े होकर जमीन पर बिखर गईं। इस वाक़े के बाद अरबों में कुरैश मक्का और काबा शरीफ की अहमियत व अजमत मजीद बढ़ गई और चंद महीने बाद ही इसी साल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत हुई। ये साल आमुल फील का साल कहलाया।